दोस्तों, एक बिल्ली थी। उनकी एक बच्ची थी। वह दोनों आइलैंड घूमने जाती है। वापस आते वक्त समुद्र में तूफान आती है। उसमें वह बच्चा पानी में गिर जाते हैं। उनकी माँ बहुत रोती है। बच्चे पानी से बाहर निकलकर रो रहे थे। तभी केला देखा। केला खाकर पेट भरा और आग सेकने लगी। तभी वहां एक खूंखार गोरिल्ला आता है। बच्चे को मारने दौड़ता है। बच्चा जान बचाकर पानी में कूद जाते हैं। पानी में डूबने लगती है। तभी वहां दयालु जलपरी बचा लेती है। तभी रोती हुई उसकी माँ आती है। मिलकर दोनों खुश होते हैं। आप भी ऐसे ही माँ बाप से प्यार करते हैं।